अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम और आज मैं आपके लिए एक अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ आइडियोनिक। ये है जी आइडियोनिक सोलो X5। बहुत से लोगों को ये इसमें डाउट रहता है कि पता नहीं कैसा है, इसकी साउंड कैसी होगी। मुझे खुद डाउट था इसमें कि पता नहीं कैसे निकलेगा, लेकिन मैंने बाय किया है। अब आपके साथ इसका एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि इसकी आवाज़ कैसी है। तो इसमें देख लें कि जी ये इसमें ब्लूटूथ वर्जन है, इजी टू कैरी, स्मॉल इसका साइज़ है। इसमें लिखा हुआ है कि हाई-फाई साउंड है। बाकी देख लेते हैं इसको खोल के कि इसमें क्या। जी अनबॉक्सिंग। इसके अंदर आपको मिलेगा एक स्पीकर है, इसमें आप देख सकते हैं कि ये इसका ऑन ऑफ का बटन है इसमें, और ये म्यूट है, ये प्ले एंड पॉज है, और ये माइनस और ये प्लस। इसमें यूएसबी चार्जिंग, ऑक्स केबल, मेमोरी कार्ड की जगह है, और इसमें यूएसबी की भी जगह है। मेटल की ग्रिल है और देखने में ये बहुत खूबसूरत लग रहा, लेकिन अभी देखते हैं इसकी ये साउंड कैसी आती है। साथ में इसके ये चार्जिंग केबल है, इसमें आप देख सकते हैं। बॉक्स में एक ये वारंटी कार्ड है, बहुत हैंडी साइज़ है इसको देखने में। अब लेट्स सी इसमें साउंड कैसी है। इसको हम ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं, पावर ऑन कर ली। The Bluetooth device is ready to pair. हाँ, साउंड तो अच्छा लग रहा है। इसको मोबाइल से कनेक्ट कर लेते हैं। The Bluetooth device is connected successfully. ठीक है जी, ये कनेक्ट हो गया है। I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. साउंड तो अच्छा लग रहा है इसका। तो कुछ और प्ले करके देखते हैं इसमें। Barely outside. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go.
इसमें बेस भी है और बहुत अच्छा म्यूज़िक दे रहा है ये। मैं तो इससे सेटिस्फाई हूँ। कुछ और प्ले करके दिखाता हूँ आपको। तो गाइस ये बहुत अच्छा है। इसमें प्राइस रेंज में अगर देखा जाए तो बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। आपको डेफिनेटली इसको बाय करना चाहिए क्योंकि ये इस प्राइस में बहुत आपको ज़बरदस्त साउंड और क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा है। थैंक यू। मज़ीद वीडियोस के लिए लाइक कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके साथ मज़ीद वीडियोस और मज़ीद प्रोडक्ट्स आपके साथ शेयर किए जाएंगे। ओके बाय, अल्लाह हाफ़िज़।